करेंगे बकरियों का खांसी 100% ठीक हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र मौर्य हाईटेक फार्म आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है, ग्रुप में भी आ रहा है, ऐसे भी आ रहा है कि बकरियों को सर्दी खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। खांसी के लिए स्पेशली मैं बता रहा हूँ आपको। तो बकरी को खांसी हो जा रहा है तो आपको कौन सा दवा देना है, बहुत कारगर है। अब 2 टाइम देंगे दवा ना, 2 टाइम में ही खांसी आराम हो जाएगी आपको। जो बकरियों को खांसी हो एकदम आराम हो जाएगी। मेरी आवाज़ थोड़ी स्लो जा रही होगी क्योंकि थोड़ी तबीयत मेरी सही नहीं है। तो खांसी में आपको जो लेना है, होम्योपैथी में आपको एक कोनाइट आता है, उसको हर शाम को, मतलब शाम को आपको 5-5 बूथ सभी बकरियों को लेना है, सभी को, जिसको हुआ है नहीं हुआ है उसको। उसके बाद आपको जो ह्यूमन की खांसी की सिरप आती है ना, स्कोरिल प्लस, बेनाड्रिल, चाहे कोडी स्टार, कोई भी खांसी की कोई भी सिरप जो आता है, खांसी की कोई भी सिरप आप ले सकते हैं। उसको आपको 10 ml सुबह दोपहर शाम देना है, और रात में एक बार 9-10 बजे जब सोते हैं आप, उसके पहले एक बार जरूर देना। इसके साथ अगर इससे भी नहीं कंट्रोल होता है तो आप चाहें तो कैट कफ आता है बकरियों के लिए, गाय भैंसों के लिए कैट कफ आता है, एक कैफ्लॉन आता है। लेकिन मैंने देखा है इन दोनों से अच्छा रिजल्ट ह्यूमन वाला है। तो ह्यूमन का आप जो आता है, जो भी आपके यहाँ मिले, ह्यूमन की खांसी के लिए जो आता है, चूप आता है, बेनाड्रिल आता है, स्कोरिल प्लस आता है, कोडी स्टार आता है, बहुत सारे हैं मार्केट में। तो उसमें से कोई भी ले सकते हैं और इसका यूज करेंगे, बकरियों का खांसी 100% ठीक हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे फार्म का काम शुरू हो गया है। उधर पाइप भी लाकर हम लोग रंग दिए हैं और नींव भी उधर से खोना गया है। तब काम फार्म का भी चलेगा पूरा। और फार्म का काम लगवाने के बाद देखिए, काम पूरा हो जाने के बाद ट्रेनिंग जो है उसको भी शुरू कर दिया जाएगा, क्योंकि बहुत लोगों का कमेंट आ रहा है कि सर आप ट्रेनिंग दीजिए। तो ट्रेनिंग का भी काम शुरू किया जाएगा।